नमस्कार दोस्तों। मैकबेरी जूनियर सिरप एक कॉम्बिनेशन सिरप दवा है जिसका उपयोग मुख्य रूप से गीली खांसी, कॉफ विद म्यूकस और श्वसन रेस्पिरेटरी समस्याओं में किया जाता है। यह बच्चों और कभी-कभी वयस्कों को बलगम पतला करने, कफ साफ करने और सांस लेने को आसान बनाने में मदद करता है। यह एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है, यानी इसे डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। सामग्री, कॉम्पोजिशन, एक्टिव इंग्रेडिएंट्स। मैकबेरी जूनियर सिरप में 3 मुख्य सक्रिय घटक शामिल हैं। एम्ब्रोक्सोल, एम्ब्रोक्सॉल 15 मिलीग्राम प्रति 5 मिलीलीटर। यह एक म्यूकोलिटिक एजेंट है जो बलगम को पतला करके कफ को हल्का बनाता है ताकि बच्चों को खांसी के साथ कफ निकालना आसान हो। गुएफिनेसिन, गुएफिनीसिन 50 मिलीग्राम प्रति 5 मिलीलीटर। यह एक एक्सपेक्टोरेंट है जो श्वास नलियों में तरलता बढ़ाकर बलगम को ढीला करता है और कफ निकालने में मदद करता है। लेवासाल्बुटामोल, लेवोसाल्बुटामोल 0.5 मिलीग्राम प्रति 5 मिलीलीटर। यह एक ब्रोंकोडिलेटर है जो वायु मार्गों को चौड़ा करता है और सांस को आसान बनाता है, खासकर जब श्वसन मार्ग सिकुड़ जाते हैं। अपोलो फार्मेसी कैसे काम करता है? यह सिर्फ तीनों दवाओं का संयोजन है जिनका संयुक्त असर इस प्रकार होता है। अपोलो फार्मेसी प्रॉक्सोल बलगम को पतला करता है। गुएफिनेसिन बलगम को 100% तक ढीला और आसानी से निकालने योग्य बनाता है। लेवोसाल्बुटामोल बॉडी के वायुमार्गों को चौड़ा कर देता है, जिससे सांस लेना आसान होता है। इससे गीली खांसी, छाती में जमाव, कंजेस्शन और सांस लेने में कठिनाई से राहत मिलती है। अपोलो फार्मेसी उपयोग, यूजेस बर्ड बेनिफिट्स। मैकबेरी जूनियर सिरप का उपयोग सामान्यतः निम्नलिखित है स्थितियों में किया जाता है। अपोलो फार्मेसी गीली खांसी और कफ में राहत, छाती में बलगम जमा होने पर उसका साफ होना आसान बनाना, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा संबंधी खांसी के लक्षणों को कम करना, श्वसन मार्ग को खोलना और सांस को आसान बनाना। खुराक, डोसेज। यह दवा डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही देनी चाहिए। यह 100 मिलीग्राम प्रतिदिन 2 बार। सामान्यतः बच्चों के लिए उम्र तथा लक्षणों के आधार पर डोज निर्धारित की जाती है। याद रहे, स्वयं से खुराक न बढ़ाएं या न दें। साइड इफेक्ट्स। अधिकतर लोग इसे ठीक से सहन करते हैं, लेकिन कुछ मामूली दुष्प्रभाव हो सकते हैं। केयर इंडिया हेल्थ +1 मिचली, नौजिया, उल्टी, वॉमिटिंग, पेट में दर्द या असुविधा, चक्कर आना, डिजीनेस, सिर दर्द, हेडेक, डिप्रेशन, नींद आना, ड्राउजीनेस, त्वचा पर रैश या एलर्जी। यदि कोई गंभीर प्रतिक्रिया हो तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें।